હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેટનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ છ વિષય હિન્દીની સ્વાયોધન પોથીનો પાઠ આઠ રાજા કા હિસ્સા પાઠ આઠના સ્વાધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ આઠ રાજા કા હિસ્સા प्रश्न नंबर एक सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक किसान का बेल कैसा था जवाब थे कमजोर था ब किसान की किस बात से राजा भोज प्रभावित हुए जवाब थसे काम में लगन त्रन दूसरा बेल आने तक हल में कौन जूत गया राजा जूत गया था चार राजा भोज कैसे राजा थे प्रजावत्सल राजा थे पांच राजा किसान की किस बात से प्रसन्न हुए किसान ने मोती लेने से इनकार किया था इस बात से प्रसन्न हुए प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए एक अरे भाई जरा सुनो तो राजा किसान को कहता है बे जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो किसान राजा को कहता है तरण तो फिर तुम ही बताओ मैं क्या करूं किसान राजा को कहता है चार अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना अपेल वाक्य राजा किसान को कहता है पाँच ये मोती तुम्हारे खेत में उगे हैं इन पर तुम्हारा हक है अपेल वाक्य राजा किसान को कहता है त्यारबाद प्रश्न नंबर त्रौ और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए एक राजा भोज ने अपना रथ क्यों रोका जब राजा भोज ने देखा कि एक किसान हल जोत रहा था मगर उसके हल में एक ही बेल है दूसरे बैल के स्थान पर उसकी स्त्री हल खींच रही है तब राजा भोज ने अपना रथ रोका सवाल नंबर बे आपके गांव के आसपास कौन सी फसलें पैदा होती है मेरे गांव के आसपास कपास मूंगफली, बाजरा ज्वार लहसुन प्याज गेहूँ जौ चना और सरसों पैदा होते हैं तरण किसान हमें किस प्रकार उपयोगी है किसान की मुख्य उपयोगिता गांव में होने वाली खेती में है खेती करके वे तरह तरह के अनाज और सब्जियां पैदा करते हैं किसान मूंगफली और गन्ने की फसलें भी उगाते हैं उनके द्वारा उत्पन्न अनाज सब्जियां आदि चीज़ें बाजार में बिकने के लिए आती है चार किसान के हल में एक ही बेल क्यों था किसान के हल में एक ही बेल था क्योंकि एक बेल मर गया था और बेल खरीदने के लिए पैसे नहीं थे पाँच राजा भोज ने भ्रमण करते हुए क्या देखा राजा भोज भ्रमण करते हुए गांव के एक निकट पहुंचे वहाँ उन्होंने देखा कि एक खेत में एक किसान हल चला रहा है मगर उसके हल में एक ही बैल है दूसरे बैल के स्थान पर किसान की स्त्री हल खींच रही है छः किसान सारे मोती लेकर कहाँ पहुँचा किसान सारे मोती लेकर राजा भोज के पास पहुँचा प्रश्न नंबर त्रन ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए एक किसान खेती के लिए किन किन साधनों का उपयोग करते हैं किसान खेती के लिए हल बैल ट्रैक्टर कुदाल फावड़ा हंसिया आदि साधनों का उपयोग करते हैं बे किसान शर्मिंदा क्यों हो गया किसान को पता नहीं था कि अपने दो बैल देकर जिसने उसकी सहायता की है वह और कोई नहीं वह स्वयं राजा भोज है इसीलिए जब महाराज ने किसान को अपना परिचय दिया तब वह शर्मिंदा हो गया त्रौ राजा भोज ने किसान के पास जाकर क्या कहा राजा भोज ने किसान के पास जाकर कहा कि भले आदमी तुम यह क्या अत्याचार कर रहे हो भला कहीं स्त्री को भी हल में जोता जाता है चार रानी ने पूरी बात सुनकर क्या कहा रानी ने पूरी बात सुनकर कहा तुम्हारा बेल तो कमजोर होगा वह हमारे बेल का साथ नहीं दे सकेगा इसीलिए तुम दोनों ही बेल ले जाओ किसान की पत्नी दोनों बेल लेकर खेत पर पहुंची किसान बहुत प्रसन्न हुआ राजा बोझ ने कहा अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना कहकर राजा बोझ ने उसे अपना परिचय दिया तो किसान बहुत शर्मिंदा हुआ पाँच किसान ने मोती लेने से इनकार क्यों किया जवाब थे किसान ने मोती लेने से इनकार किया क्योंकि उसके अनुसार वे मोती राजा के परिश्रम से उत्पन्न हुए थे इसीलिए राजा ही उनका सही मालिक था राजा हल में क्यों जूते तेना जवाब में लखीशू राजा ने उस किसान की स्त्री को अपने बेल लेने भेजा था और उस स्त्री की जगह पर खुद हल में जुट गए प्रश्न नंबर चार सोचकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक अगर आप राजा होते तो किसान की किस तरह सहायता करते जवाब में लिखी शिकाय अगर मैं राजा होता तो मैं भी राजा भोज की तरह ही किसान की मदद करूँगा जैसे राजा भोज ने अपने बेल किसान को दे दिए हैं वैसे ही मैं भी किसान को अपने बेल देता और कुछ आवश्यकता होती तो भी किसान की मदद करता सवाल नंबर बे आप बैलगाड़ी में बैठ घूमना चाहोगे यदि हाँ तो क्यों यदि ना तो क्यों यूँ तो मोटरगाड़ी में घूमना मुझे पसंद है परंतु वर्तमान परिस्थितियों में मुझे बैलगाड़ी ही ज़्यादा उचित लगती है पेट्रोल और डीजल की कीमतें लगातार बढ़ती जा रही है इनकी आपूर्ति पर भी ज़्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता आए दिन मोटरगाड़ियों की दुर्घटनाएं होती रहती है बैलगाड़ी की यात्रा अधिक मज़ेदार सस्ती और सुरक्षित है अतः मैं बैलगाड़ी में बैठकर घूमना चाहता हूँ सवाल नंबर त्रौ किसान की जगह आप होते तो बैल की जगह औरत को हल में जोतते क्यों जवाब थ किसान की जगह अगर मैं होता तो बैल की जगह औरत को हल में नहीं जोतता क्योंकि ऐसा करने से वो औरत थक सकती है और बीमार भी पड़ सकती है વો ત ઔર કોઈ કામ નહીં કર સકેગી ઔર થક જાયગી પ્રશ્ન નંબર પાંચ નિમ્નલિખિત શબ્દો કે બાદ આને વાળે શબ્દ શબ્દકોશ મેં ઢૂંઢ કર ઉકે અર્થ લીખીએ અહીં આપણે આપેલા શબ્દની પછી આવતો શબ્દકોષમાં જે શબ્દ આવે તે લખવાનો છે અને તેનો અર્થ લખવાનો છે એક પરિશ્રમ તો પરિશ્રમી એનો અર્થ મહેનતી થશે બે કમજોર તો કમજોરી તો નિર્બલતા થશે ત્રણ રાજકોષ તો રાજકોષીય ખજાને છે સંબંધિત ચાર ઉમદા તો ઉમદા વા ઉમંગ મેં આના પાંચ અત્યાચાર તો અત્યાચારી અર્થ અન્યાય થશે છ દિક્કત તો દિક્કરી દિગ્ગજ અર્થ થશે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ નિમ્નલિખિત વિષય પર સે દસ વાક્ય લીખીએ વૃક્ષો કા મહત્વ અહીંયા વૃક્ષોના મહત્ત્વ વિશે લખવાનું છે તમે આ મુજબ વાક્ય લખી શકો છો જવાબ લાંબો થવાને કારણે હું સંપૂર્ણ જવાબ વાંચતો નથી તમે વિડિયોને પોઝ કરી જવાબ લખી શકો છો ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર સાત નીચે દઈ ગયે ચિત્ર કે મેં પાંચ વાક્ય લખીએ અહીંયા એક ચિત્ર આપેલું છે તે ચિત્ર વિશે તમારે પાંચ વાક્ય લખવાના છે હું અહીંયા નમૂનારૂપ પાંચ વાક્ય લખું છું તમે તમને મનગમતા પાંચ વાક્ય લખી શકો છો ઈસ ચિત્ર એક સમૃદ્ધ ગામ કા દ્રશ્ય છે ગામમાં મેં કુછ પક્કે મકાન ઓર કુછ સાધારણ ઘર હૈ ગામમાં એક મંદિર હે उसके शिखर पर ध्वजा फरह रही है गांव के बाहर एक पक्का कुआ है कुएं से कुछ दूर बैल खड़ा है गांव में जाने का रास्ता साफ सुथरा है एक लड़का और एक लड़की गांव में जा रहे हैं। चित्र में एक और गांव से लगे हुए खेत है खेत में तैयार फसल दिखाई दे रही है पौधों पर बालिया है खेत में बैठे हुए व्यक्ति के हाथ में हासिया है खेत में धान के पौधे है खेतों के आस पेड़ लगे हुए है પ્રકાર ચિત્ર મેં દિખાયા ગયા ગાંવ સચમુચ સુંદર હે પ્રશ્ન નંબર આઠ સંયુક્ત અક્ષર કા ઉપયોગ કર કે દો દો શબ્દ લીખીએ અહીંયા આપેલા અક્ષરને આધારે આપણે બબ્બે શબ્દ લખવાના છે ઉદ્દેશ્ય પછી મુદ્દા મુદ્દત પદ્મ પદ્મપાની પદ્મની બ્રાહ્મણ બ્રહ્માંડ બ્રહ્મ ચીન વહની ચીન દ્વાર દ્વિગુ દ્વારા શુદ્ધ बुद्ध सिद्ध आ रीते आपने लखी सकी त्यारबाद प्रश्न नंबर नौ नीचे दिए गए मुहावरों का अर्थ देकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए आँखों का तारा होना बहुत प्रिय होना उदय अपने माता पिता की आँखों का तारा है बे जीवन दान देना जान बख्श देना राजा ने उसको जीवन दान दिया तरण माथा ठनकाना सिर में हल्की धमक उसका माथा ठनक रहा है હાથ બંટાના મદદ કરના મેરે કામ મેં હાથ બંટાયા પાંચ રાહ દિખાના સહી રાસ્તા દેખાના ઉજે સહી રાહ દિખાઈ પ્રશ્ન નંબર દસ નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ પડકર ઉસમે ઉમે ગયે વિશેષણવાળે શબ્દ પહેચાન કર લીખીએ અહીંયા છે આપેલો પરિચ્છેદ વાંચવાનો છે અને તેમાંથી આપણે વિશેષણવાળા શબ્દ શોધીને લખવાના છે વિશેષણ દર્શાને વાલે શબ્દ કાલે કાલે छोटे छोटे सुंदर बहुत रंग बिरंगी तीन हरी सफेद आ बदा विशेषण दर्शावा वाला शब्द है ऊपर दिए गए शब्दों में से किन्हीं चार शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए एक वहाँ काला कौवा है तुम काफी सुंदर हो ये तीन पेड़ है वो दो लड़कियाँ बोल रही है आवा वाक्य तुम्हें लिखी सको छो વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણા પાઠ આઠના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થાય છે ધોરણ છના હિન્દીના સ્વર્દન પોથીના તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ છના હિન્દીના પ્લે લિસ્ટમાંથી મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ આપી છે થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો